शिव जी को डिस्ट्रॉयर इसलिए बोला गया है क्योंकि शिव जी का तीसरा नेत्र जिस दिन खुलेगा उस दिन पूरा पूरा पृथ्वी ही डिस्ट्रॉय हो जाए, ब्रह्मांड डिस्ट्रॉय हो जाए। तो आप देखिए कितनी कमाल की बात है कि हम शिव जी के साथ ये एक शब्द जो पूरे पृथ्वी लोक में इतना प्रचलित है वो है ओम। आप और हम सब किए होंगे कभी ना कभी, जब हमको सिखाया जाता है कि आंख बंद करो और लंबा बोलो ओम, तो हम ओ तो एक बार बोलते हैं, फिर क्या चलता है ना। तो ओम शब्द पहली बार पूरे ब्रह्मांड में किसने बोला था? ब्रह्मा जी ने पहली बार ओम का उच्चारण किया था। और आप देखिए कि अब जाके जब साइंटिस्ट वगैरह ने आउटर स्पेस का साउंड निकाला कि स्पेस का साउंड क्या है, तो उसका साउंड यही है, ऐसी आवाज है।